दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि एक छींक कितनी शक्तिशाली होती है? छींक की स्पीड लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। छींक के दौरान हमारी नाक और मुंह से हवा और म्यूकस इतनी तेज़ी से निकलता है कि कई बैक्टीरिया और वायरस को तेज़ी से फैलाता है। यही वजह है कि छींक को हमेशा ढककर करना ज़रूरी है। सिर्फ इतना ही नहीं, छींक हमारे शरीर की सुरक्षा प्रणाली का हिस्सा भी है। ये हमारे श्वसन मार्ग से हानिकारक कणों को बाहर निकालती है। सोचिए, इतनी छोटी और सामान्य चीज़ हमारी बॉडी में कितनी अद्भुत क्रिया का हिस्सा है।